मूवीज में यूज होने वाले साउंड इफेक्ट की रियलिटी देखने के लिए रेडी हो जाओ, जिसे देखकर आप भी चौंक जाओगे। नंबर 1, मूवीज में पटाखों की फूटने की आवाज कुछ इस तरह से रिकॉर्ड की जाती है। नंबर 2, मूवीज में उड़ते हुए प्लेन की आवाज कुछ इस तरह से रिकॉर्ड की जाती है। नंबर 3, मूवीज में मछलियों की आवाज कुछ इस तरह से रिकॉर्ड की जाती है।